दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कैसे आप अपनी जिंदगी की सबसे बढ़िया स्नाइपर नॉलेज ले सकते हैं। बने रहिए, मिलिए शक्तिशाली मैकमिलन TAC-50 से। ये चीज पूरे 1.4 मीटर लंबी है और 2 किलोमीटर दूर तक के निशाने को भी बेधा जा सकता है। सोचो, इतनी दूर किसी चीज को निशाना बना रहे हो जो एक छोटे से बिंदी जैसा दिखता है। आर्मी के शार्प शूटर्स इसे इस्तेमाल करते हैं और ये सिर्फ लंबाई की बात नहीं है, ये है इसकी परिशुद्धता और ताकत की। TAC-50 ने कई रिकॉर्ड बनाए हैं और कई जानें बचाई हैं। सही हाथों में ये एक लेजर गाइडेड तीर की तरह है। कनाडा से लेकर मध्य ईस्ट तक इस राइफल ने बहुत कुछ देखा है और इतिहास रचा है। तो अगली बार जब कोई लॉन्ग रेंज शूटिंग की बात करे तो आपको पता होगा कि असली बादशाह कौन है। मैकमिलन TAC-50, दुनिया की सबसे लंबी स्नाइपर राइफल। होशियार रहिए दोस्तों।